नमस्कार दोस्तों, फार्मिंग गुरुजी यूट्यूब चैनल में आइए आपका एक बार फिर से स्वागत है। दोस्तों आइए आज एक नई वीडियो आपको दिखाते हैं, नया डेयरी फार्म दिखाता हूं जो कैसे आप सेटअप कर सकते हैं। बहुत ही अच्छा सेटअप है। यह सेटअप दिखाने का उद्देश्य है, आप ज्यादा पैसा लगाना चाहते हैं तो ऐसा सिस्टम, और यदि आप लो बजट में बनाना चाहते हैं तो मैं नेक्स्ट आपको वो भी दिखाने का प्रयास करूंगा। तो दोस्तों हमने गेट से एंट्री की थी। ये गेट के बिल्कुल सामने जो सूखा चारा होता है जिसको भूसा तूड़ा भी बोलते हैं, उसके लिए ये स्टोर बनाया हुआ है। आप ये देख सकते हैं, ये भी पोर्टेबल है जिसको कह सकते हैं, सस्ता भी है, सुंदर भी और टिकाऊ भी है। ये गेट के साथ लगती लोकेशन आपने देखी। अब इसके बाद आप देखिए, ये जो आप देख रहे हैं यह है हरा चारा काटने की मशीन। बिल्कुल गेट के साथ में ही है, और यह गेट के साथ में ही होनी चाहिए क्योंकि हरा चारा रोज आता है। तो यह हरा चारा काटने की मशीन गेट के बिल्कुल साथ में थी। उसके बाद ये उनकी जगह है, ये लोकेशन है जहां पर ये दूध डिलीवर करते हैं, यहाँ पर दूध कलेक्ट करते हैं। ये रूम आप देख रहे हैं, इसको हम ऑफिस भी कह सकते हैं। उसके आगे जो रूम है ये लेबर रूम है, जिसके दरवाजे पर कपड़े टके हुए आपको दिखाई दे रहे हैं। ठीक उसके आगे आप देखेंगे यह इनका स्टोर रूम है, जहां पर पशुओं के लिए जो डाइट होती है, जो बैलेंस्ड कंसंट्रेट जिसको बोलते हैं, वह रखा हुआ है। और उसके आगे जो है, अब आप यह सुंदर नजारा देखेंगे। इसके अंदर इस डेयरी में गाय और भैंसें दोनों ही रखी जाती हैं। एड टू एड जिसको हम बोलते हैं कि बांधने का जो तरीका होता है वह इस डेयरी में अपनाया गया है। बीच में रास्ता है, दोनों तरफ खुरली है और दोनों ही तरफ गाय और भैंसें बंधी हुई हैं। बड़ा ही अच्छा यह शेड डिजाइन किया हुआ है। आप भी यदि शेड डिजाइन करने के बारे में सोच रहे हैं तो ऐसा शेड आप भी बना सकते हैं। इस शेड को दिखाने का उद्देश्य यही है। वैसे हम इस चैनल पर देसी नुस्खे, गाय भैंस के देसी इलाज जो हमारे परंपरागत, जिनको ट्रेडिशनल बोलते थे, बड़े ही कारगर थे, वो भी लेकर आते रहते हैं। ये देखिए सुंदर बच्चा गाय का, काऊ काफ, ये मिक्स ब्रीड नस्ल की गाय, और इसमें नीली रावी और मुर्रा भैंसे भी हैं। ये आप देखते रहिए। बीच में से रास्ता है, दोनों तरफ खुरलियों में, नांद में चारा डालने का। ये पूरा सेटअप आप देखिए आगे तक। बड़ी अच्छी व्यवस्था इन्होंने की है। यह भैंस गिनने में मुर्रा भी हो सकती है, लेकिन यह मिक्स ब्रीड भैंस है। पूंछ इसकी आप देख रहे हैं कितनी सफेद है, तो यह मुर्रा में नहीं आएगी। यह केयर टेकर, लेबर जिसको कह सकते हैं, यह इन गाय भैंसों की देखभाल करता है। ये बच्चों के बारे में भी बड़ा अच्छा ये रखते हैं, इनको मैनेज करके रखते हैं। काफ मैनेजमेंट भी इनके पास एक किस्म से है। और एक डेयरी को अच्छी तरह से चलाने के लिए उसके बच्चे बचने ही चाहिए, काफ का मैनेजमेंट होना चाहिए, काफ की ग्रोथ होनी चाहिए। अब ये आखिरी दृश्य आप देखेंगे जो डेयरियों में अक्सर देखने को नहीं मिलता है। और अच्छा पशुपालक इस दृश्य को भी यदि अपना ले, इस चीज को भी अपना ले, तो वह कई मायनों में अपना खर्च बचा सकता है। इस डेयरी में आप देखेंगे यह बैल है, इनका अपना बैल है, और ये मुर्रा नस्ल का इनका भैंसा, जिससे अपनी भैंस को गाभिन कराते हैं, अपने यही व्यवस्था रखते हैं। और इसके साथ में जो बैल बंधा हुआ है, इससे भी यह काम लेते हैं। यह बेकार नहीं है, यह छोड़ने का नहीं है। इससे यह अपना हरा चारा लाना, और बाजार से भी कोई छोटी मोटी चीजें हैं तो लेबर के व्यक्ति को साथ लेकर इस पर रेडी लगाकर इसको लेकर जाते हैं। तो ये इन्होंने एक किस्म से, मैं ऐसा कह सकता हूं कि नए और पुराने का सामंजस्य इस डेयरी में देखने को मुझे मिला, इसलिए इस डेयरी की वीडियो मैंने बनाई। अब ये बाहर का दृश्य आप देखिए। अंदर जो शेड था, दृश्य था, इसमें गाय भैंसें अपना खाती हैं, दूध देती हैं, और उसके बाद इन भैंसों को बाहर निकाल दिया जाता है। ये सर आराम से चारपाई डालकर, और ये हुक्का आप देख रहे होंगे, हरियाणा की संस्कृति। इसके बारे में मैं पॉजिटिव और नेगेटिव कुछ नहीं बोलूंगा। धूम्रपान निषेध है, ऐसा हर जगह है, लेकिन हरियाणा के अक्सर
लगभग सभी डेयरियों में यह देखने को मिल जाता है, इसके ऊपर कोई ज्यादा चर्चा नहीं है। तो दोस्तों अभी आप देखेंगे कि ये गाय भैंसें अंदर से पूरा दिन रेस्ट करने के लिए जितनी भैंस को डाइट चाहिए, जितनी गाय को डाइट चाहिए, उसमें सबसे इम्पोर्टेंट रोल वह रेस्ट कितना कर पाती है, आराम कितना कर पाती है, उसका भी होता है। ये बैठने के लिए अब ये दिन भर इस कच्चे स्थान पर बैठेंगी और जब सर्दियों का जाएगा तो ये रात में यहाँ बैठेंगी। और अभी जब सर्दियों का मौसम है तो दिन भर ये धूप सेकेंगी, यहाँ आराम करेंगी, ये कच्चे में खुले में बैठेंगी। ये बाहर इनके खूंटे गाड़े हुए हैं, इनके पर इनको बांध दिया जाएगा। और अंत में आप देख रहे हैं सबसे लास्ट में अब ये देखिए इस भैंसे को निकाल कर लाया जा रहा है। यहाँ पर ठीक निकलने के बाद पानी की व्यवस्था है, पानी पीकर इनको बाहर बांध दिया जाता है। तो दोस्तों इस चैनल पर हम वैरायटी लेकर आने का प्रयास कर रहे हैं कि डेयरी फार्मिंग बिजनेस के सभी आयाम से आपको परिचित करा पाए। यह सेटअप आपको कैसा लगा, यह वीडियो आपको कैसा लगा, कमेंट में जरूर बताइएगा। और यदि आप लो बजट का डेयरी शेड भी देखना चाहते हैं तो मैं प्रयास करूंगा, क्योंकि इस डिजाइन में खर्च ज्यादा आता है। तो जो कम खर्च में डेयरी चलाना चाहते हैं वो वीडियो भी हम इस चैनल पर लेकर आएंगे, वो शेड डिजाइन भी लेकर आएंगे। ये भैंसा है जो पानी पी रहा है, इसके बाद इसको भी बाहर बांध दिया जाएगा और धीरे धीरे करके ये सभी पशु बाहर आ जाएंगे। दोस्तों उम्मीद करता हूं यह वीडियो आपको पसंद आई होगी। वीडियो पसंद आए तो प्लीज आप चैनल पर पहली बार आए हैं तो इसे सब्सक्राइब कर लें, क्योंकि हम वैरायटी वीडियो इस चैनल पर लेकर आते रहते हैं। आप सब लोगों का बहुत बहुत धन्यवाद। जय हिंद, जय जवान, जय किसान।